सर्दी आई नहीं, खांसी, नज़ला और जुकाम ने एक ही बंदे पर हमला कर दिया। अगर आप भी इन्हीं तकलीफ से गुजर रहे हैं तो ये वीडियो आखिर तक देखें। आज मैं आपको वही बताऊंगा जो मैं अपने मरीजों को गाइडलाइन देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर जावेद। सर्दियों में मेरे पास सबसे ज्यादा जो मसाइल पेशेंट्स आते हैं, मरीज आते हैं, वो इन्हीं तीन मसाइल के साथ होते हैं: खांसी, नज़ला और जुकाम। आज मैं आपको बताऊंगा ये क्यों होते हैं, इनमें सबसे ज्यादा गलतियां क्या होती है और इनका इलाज कैसे किया जाता है। अब हम बात करते हैं सर्दियों में ये क्यों बढ़ जाते हैं। क्योंकि सर्दियों में जो होती है हवा बहुत ज्यादा खुश्क होती है, जिसकी वजह से नज़ला होता है। नज़ले के बाद हमारा जो नाक है वो सोजिश कर जाता है, गले में इरिटेशन होती है, सी बढ़ जाती है और एलर्जी ट्रिगर कर जाती है। अक्सर लोगों को ये तीन चीजें एक साथ हो जाती हैं। अगर हम इनकी अलामात की बात करें, आपको ये अलामात हैं तो आपको ये सीजनल इन्फेक्शन है। इसमें क्या होता है, बहुत ज्यादा छींकें आती है, गले में इरिटेशन बढ़ जाती है, आंख से पानी बहता है, सर भारी हो जाता है और रात को खांसी ज्यादा और सीने पर बोझ महसूस होता है, जिससे में दर्द और हल्का बुखार और हल्की ठंड लगना, ये इनकी अलामात में शामिल है। सर्दियों के अंदर 70% जो मरीज हैं शुरू में एहतियात नहीं करते हैं। प्रोफेशनल टिप्स ये हैं, गले और सीने को गर्म रखें, ठंडी हवा सीधा सीने के ऊपर ना लगे, मफलर, टोपी और जुराबें बहुत जरूरी हैं। नंबर 4 के ऊपर है, दोपहर की धूप जरूर लें क्योंकि ये इम्यूनिटी बढ़ाती है। ठंडी चीजें। नंबर 5 के ऊपर है कोल्ड ड्रिंक, बर्फ, दही या फ्रिज की चीजें मुकम्मल तौर पे बंद कर दें क्योंकि ये ट्रिगर को बढ़ाती हैं। नीम गर्म पानी पिए ताकि गला जो है नम रहे और गले की जो इरिटेशन है वो ज्यादा ना हो। जब आपका गला नम रहेगा तो इरिटेशन के जो चांसेस हैं वो कम हो जाएंगे। नंबर 3 के ऊपर है भाप लें। भाप जो है नाक खोलती है, गले की खुश्की की मेस कम करती है और खुश्की खांसी कम। हम इलाज की बात करें, जो इसका इलाज है वो सिम्टम्स के मुताबिक ही होता है। खांसी के लिए खांसी का सिरप होता है, अगर एलर्जी है तो एलर्जी की टैबलेट्स इस्तेमाल की जाती है। नीम गर्म पानी के अंदर शहद मिला के इस्तेमाल करें। नज़ला या नाक बंद है तो इसके लिए डीकंजेस्टेंट इस्तेमाल होती है, मगर आपने ये दवाइयाँ किसी डॉक्टर से मशवरे के बाद ही लेनी है, सेल्फ मेडिकेशन नहीं करनी, क्योंकि सेल्फ मेडिकेशन के साइड इफेक्ट, नुकसान बहुत ज्यादा हैं। भाप दिन में 1 से 2 बार लाजमी लें क्योंकि भाप जो है आपके नाक को खोलेगी और गले के अंदर जो मैस है वो खत्म करेगी। नज़ला बुखार के लिए आप पैरास्टामोल ले सकते हैं, वो भी डॉक्टर के मशवरे के ऐन मुताबिक। ज्यादा से ज्यादा आराम करें, यखनी इस्तेमाल करें। अगर गले में इरिटेशन बहुत ज्यादा है तो नीम गर्म पानी और नमक से गार्गल करें। जहां पे एक मैं एज अ डॉक्टर आपको वार्निंग देना चाहता हूं, अगर आपकी खांसी 10 दिन से ज्यादा, सांस फूलने लगे या बुखार बरकरार रहे तो ये सिंपल फ्लू नहीं हो सकता। तो अब अपने डॉक्टर को विजिट करें, उससे कंसल्ट करें ये क्यों है। सर्दियों की खांसी, नज़ला और जुकाम आम जरूर है, लेकिन सही एहतियात और सही इलाज से 2 से 4 दिन में इसको कंट्रोल किया जा सकता है। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि मजीद आने वाली हेल्थ रिलेटेड टिप्स से आप लोग फायदा उठा सकें।